अंजलि, मैं तुम्हें भूल जाऊं ये हो नहीं सकता, और तुम मुझे भूल जाओ ये मैं होने नहीं दूंगा। इस जन्म में तुम मेरी होगी। तो ये तुम भी सुन लो देव, इस जन्म तो क्या, मैं अगले 7 जन्मों तक उनकी हो चुकी, सिर्फ उनकी। से तेरी राहों से यूं न जाऊंगा मैं, ये इरादा है मेरा, वादा है लौट आऊंगा मैं। दुनिया से तुझे चुरा लो, थोड़ा इंतजार कर लो, जितना बेकरार हूँ मैं, खुद को बेकरार कर लो। अंजलि।